जंगलपुर में एक भालू रहता था। नाम था भालू बबलू। बबलू की सबसे बड़ी पहचान थी उसकी नींद। सुबह की सभा हो या शाम की पार्टी, बबलू हर जगह सोया मिलता था। यहाँ तक कि एक बार शेरू राजा की मीटिंग में भी वो खर्राटे ले बैठा था। शेरू ने गुस्से में दहाड़ लगाई। बबलू, मीटिंग में सो रहे हो? बबलू ने नींद में ही जवाब दिया। मीटिंग में ही तो सबसे अच्छी नींद आती है महाराज। सारा जंगल हंस पड़ा। लोमड़ी फुलझड़ी बोली, बबलू, तुझे कोई नींद घटाने वाला पेड़ ढूंढना चाहिए। बबलू ने जम्हाई लेते हुए कहा, नींद मेरा टैलेंट है, लेकिन तुम्हारी खुशी के लिए मैं पेड़ ढूंढ ही लूंगा। और वो निकल पड़ा जंगल के उस हिस्से में जहाँ कोई नहीं जाता था, पुराना जंगल खंड। चलते चलते बबलू को एक पेड़ दिखा, ऊंचा, चमकीले नीले पत्तों वाला, और हर पत्ते से हल्की हूं हूं जैसी आवाज आ रही थी। बबलू ने अपनी आंखें मलीं। ये पेड़ गा रहा है क्या? पास जाकर देखा तो एक लकड़ी का तख्ता टंगा था। जादुई नींद का पेड़, सो और सपनों की सैर करो। बबलू बोला, वाह, यही तो चाहिए था मुझे। वो पेड़ के नीचे लेट गया और बोला, चलो सपनों में घूम आते हैं। जैसे ही बबलू ने आंखें बंद की, उसने खुद को देखा एक शहर में जहां सब कुछ मिठाई से बना है। घर लड्डू के, सड़क जलेबी की और नदी रसगुल्ले की। बबलू ने खुशी से झूमकर कहा, ये तो मेरे सपनों की जगह है। वो नदी में नहाने गया, लेकिन नहाने के बाद उसे एहसास हुआ उसका पूरा शरीर चिपचिपा हो गया है और अब चींटियां उसकी ओर दौड़ रही हैं। बबलू भागता हुआ बोला, भैया, ये तो बहुत मीठा सपना है, थोड़ा नमकीन दिखाओ। और तभी एक आवाज गूंजी, जैसा खाओगे वैसा सपना पाओगे। बबलू जागा। पेड़ के नीचे वो लुढ़क पड़ा था, मुंह पर अब भी चीनी लगी हुई थी। अगले दिन बबलू फिर पहुंचा पेड़ के पास। इस बार उसने सोचा, अब कुछ हेल्दी सपना देखूंगा। उसने पेड़ से कहा, भैया पेड़, आज हेल्थ वाला सपना दो। पेड़ के पत्ते झनझनाए और बबलू फिर सो गया। अब वो पहुंचा एक फिटनेस कैंप में। कछुआ ट्रेनर बोल रहा था, चलो बबलू, 20 पुशअप्स और 1 किलोमीटर दौड़। बबलू ने पसीना पोंछते हुए कहा। सपने में भी एक्सरसाइज, ये तो धोखा है। पास ही बंदर चिंपू कैमरा लेकर शूट कर रहा था। भालू बबलू का फिटनेस फेल चैलेंज, जंगल वायरल होने वाला है। बबलू ने दहाड़ लगाई बंदर, कैमरा बंद कर। और तभी वो धप से गिर पड़ा, सीधे पेड़ के नीचे। अब बबलू को थोड़ी थोड़ी घबराहट होने लगी थी, लेकिन मन कहाँ मानने वाला। उसने कहा, आखिरी बार ट्राई करता हूँ, अगर सपना मजेदार हुआ तो रोज आऊंगा। वो लेटा और फिर से नींद ने उसे पकड़ लिया। अब वो पहुंचा एक झोपड़ी में जहां सारे भूत प्रेत डीजे डांस पार्टी कर रहे थे। भूत या बीट्स, चमकती रोशनी और हवा में उड़ते प्रेत। बबलू ने कहा, अरे वाह, ये तो मस्ती का सपना है। लेकिन जब एक प्रेत बोल पड़ा, भालू जी, अगला गाना आप गाइए। तो बबलू के हाथ पैर फूल गए। वो भागा और पेड़ के तने से टकराया। बस, अब तो असली नींद भी नहीं चाहिए। 3 बार पेड़ ने बबलू को हंसा दिया, डराया, थकाया, लेकिन बबलू को एक बार फिर क्यूरियोसिटी हुई। उसने कहा, अब तो मैं सपना चुनूंगा खुद। उसने पेड़ के नीचे लिखा, भालू राजा सपना चाहिए। पेड़ के पत्ते हिलने लगे और बबलू फिर गया सपनों की दुनिया में। अब वो राजा बन चुका था। सोने का ताज, केले का सिंहासन और हर जानवर उसके आगे झुक रहा था। लोमड़ी बोली, महाराज, आज जनता दरबार है। बंदर बोला, भालू जी, डांस शो भी है। बबलू बोला, बहुत हुआ काम, अब मैं सोऊंगा। और जब उसने नींद ली तो सपना खुद टूट गया, क्योंकि सपना के अंदर भी वो सो गया था। अब जंगल में चर्चा फैल गई, बबलू को कोई जादुई पेड़ मिला है। शेरू, लोमड़ी, बंदर सब वहां पहुंचे। सब ने कहा, हमें भी सपना चाहिए। पेड़ बोला, इस बार सच में उसकी आवाज आई। जो सोने से पहले कुछ सोचता है, उसका सपना उसी का रूप ले लेता है। बंदर चिंपू बोला, तो अगर मैं केलों का सपना सोचूंगा तो केले ही मिलेंगे? पेड़ बोला, बिल्कुल। बंदर खुश होकर लेट गया और कुछ सेकंड में ही नींद में चिल्लाने लगा,
नहीं, इतना भी नहीं, बहुत सारे हैं। असल में उसे केले का पहाड़ मिला था जो उसके ऊपर गिर गया। सब हंस पड़े। बबलू ने आखिरकार समझा, ये पेड़ हमें वही दिखाता है जो हमारे मन में है। वो बोला, अगर मन में लालच, डर या आलस होगा तो सपना भी वैसा ही मिलेगा, पर अगर मन में खुशी होगी तो सपना भी हंसी से भरा होगा। शेरू मुस्कुराया। तो मतलब तू अब समझदार भालू बन गया? बबलू बोला, हाँ, पर नींदू वाला टाइटल तो रख ही लो। अब मैं सोच समझ कर सोऊंगा। अगली सुबह सबने देखा बबलू पेड़ के नीचे नहीं बल्कि अपने घर में गहरी नींद में था। तोता टिंकू बोला, अब तो पेड़ की जरूरत नहीं। बबलू ने आंखें बंद रखते हुए कहा, अब मेरे अंदर ही पेड़ है, सपनों वाला। और फिर बोला, और हाँ, सपनों का सबसे अच्छा हिस्सा उठने के बाद सबको सुनाना। पूरा जंगल ठहाकों से गूंज उठा।